हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू राउस टेक्नोलॉजी यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मेरे पास सामने एक होम थिएटर है। ये होम थिएटर जेब्रॉनिक्स का है, आप लोग देख सकते हो। ये जेब्रॉनिक्स का एक होम थिएटर है। तो ये यहाँ पे रिपेयर होने के लिए आया है। तो इसमें जो है प्रॉब्लम आ रहा है कि इसमें जो बेस जो है, ये बेस जो हुफर जो है, ये काम नहीं कर रहा है। ये हुफर काम नहीं कर रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि मैं यहाँ से पावर ऑन कर देता हूँ। सबसे पहले मैंने यहाँ पे पावर ऑन कर दिया, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लाइट जलना शुरू हो गया है, मतलब ये पावर आ गया है। आप लोग देख सकते हो ये ऑक्स मोड पे है। तो मैंने सब कुछ पहले से खोल के रखा है। ये इसका फ्रंट वाला जो पोर्शन है ये मैंने खोल लिया है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे कुछ बटन है। इस बटन की मदद से मैं पहले इसको ऑक्स को मैं पहले कुछ एक गाना लगा लूँगा ताकि आप लोगों को पता चले। ये इनपुट है, ये स्विच में दबाऊँगा तो आप लोग देख सकते हो ब्लूटूथ मोड। फिर जो है ये एफएम चल रहा है अभी, तो एफएम मैंने चला लिया है। तो सबसे पहले तो फिर आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे जो है मैंने एफएम एक चैनल लगा लिया है और साउंड आ रहा है, आप लोग देख सकते हो। ये वॉल्यूम बटन है, आप लोग देख सकते हो। ये ट्रेबल वाला है, ट्रेबल का बटन है। और ये बेस का बटन है। तो आप लोग देख सकते हो बेस एकदम भी काम नहीं कर रहा है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है, तो आप लोगों को दो चीज़ चेक करना है इसमें। तो आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे एक स्पीकर लगा लिया है, तो मैं साउंड ऑफ कर लेता हूँ। तो यहाँ पे दो प्रॉब्लम हो सकता है, तो मैं आपको पीछे वाला पैनल भी आपको खोल के दिखा देता हूँ सबसे पहले। तो पीछे वाला जो पैनल है मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। तो मैंने ये भी पहले से खोल रखा है। तो यहाँ पे पहले आपको जो है बेस वाला जो एक आईसी होता है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 2050 का बोर्ड लगा हुआ है। आपको दो चीज़ चेक करना है। आपको पहले जो है यहाँ पे चेक कर लेना है कि इसका जो बेस जो आईसी है, बेस जिससे मिलता है वो आईसी ठीक है क्या नहीं। वो अगर ठीक है तो फिर आपको दूसरा चीज़ चेक करना है। तो यहाँ पे जैसे कि ऑन करने से ये वॉल्यूम का जो बटन है, मतलब बेस वाला, ये वाला काम नहीं कर रहा है। तो मैं फिर से साउंड दे दूँगा। तो अभी ये वॉल्यूम पोटेंशियोमीटर को कैसे चेक करेंगे, तो सबसे पहले आपको जो है ग्राउंड निकाल लेना है। तो ये वाला जो है हम लोगों का, आपको ग्राउंड निकाल लेना है मल्टीमीटर की मदद से सबसे पहले। तो फिर ग्राउंड जो है ये वाला लेफ्ट साइड वाला है, लेफ्ट साइड वाला ये वाला ग्राउंड है। तो आप लोग देख सकते हो, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो है एकदम लेफ्ट साइड वाला पोटेंशियोमीटर का वॉल्यूम कंट्रोल का ये ग्राउंड है। तो अभी हम जो है इन दोनों को, बाकी जो ग्राउंड के जो दोनों है उन दोनों को शॉर्ट करके देखेंगे। तो आप लोग देख सकते हो ऊपर काम करने लगा है। तो ऊपर जो है अभी काम कर रहा है। तो इसका मतलब इसका पोटेंशियोमीटर जो है ख़राब हो गया है। तो पोटेंशियोमीटर जो हम लोग चेंज करेंगे तो ये ठीक हो जाएगा। तो सबसे पहले इसको हम लोग जो है ये पोटेंशियोमीटर जो है इसको निकाल लेंगे, फिर आपको मैं लगा के दिखाऊंगा। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हो मैंने इस पीसीबी को अलग कर लिया है। और जैसे मैंने आपको बताया था, ये वाला जो कंट्रोलर है पोटेंशियोमीटर है ख़राब है। तो ये मैंने खोल लिया है। आप लोग देख सकते हो ये 10K का है, 10K का 3 पिन का पोटेंशियोमीटर है। तो मैंने भी एक लेके आया, तो नया लेके आया हूँ। तो ये यहाँ पे मैं बेस के लिए 50K का यूज़ करने वाला हूँ। पहले 10K वाला था, 50K भी चलेगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 3 पिन का तो मेरे को मार्केट में नहीं मिला, तो मैंने यहाँ पे 6 पिन का लाया था। ऊपर वाला जो 3 पिन है उनको मैं कट कर दिया है ऊपर से। और ये जो है 3 पिन वाला ऐसे जैसे पहले था वैसे ही बैठ जाएगा, जैसे पहले कनेक्शन था। तो इसको ऐसे बैठा के पीछे से हम लोगों को जो है यहाँ पे सोल्डरिंग कर देना है ये 3 पिन को। तो चलिए, जैसे पहले था ठीक उसी तरीके से आपको बैठा देना है और सोल्डरिंग कर लेना है। तो चलिए इसको सोल्डरिंग कर लेते हैं पहले। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे जो है ये वॉल्यूम कंट्रोलर, ये पोटेंशियोमीटर जो है मैंने कनेक्ट कर लिया है। आप लोग देख सकते हो सोल्डरिंग कर लिया है मैंने अच्छे से। यहाँ पीछे से मैं आपको दिखा देता हूँ। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैंने सोल्डरिंग कर लिया है अच्छे से। तो अभी जो है इसको हम लोग पूरा जो होम थिएटर में जो है इस बोर्ड को फिटिंग कर लेंगे। फिर मैं आपको इसका साउंड चेक करके बताऊंगा कि ये बेस कंट्रोलर काम कर रहा है या नहीं। तो चलिए इसको फिट कर लेते हैं पूरा। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे सब कुछ फिट कर लिया है, एकदम पूरा प्रॉपर एकदम सब कुछ लगा लिया है। तो इसको मैं पहले पावर ऑन कर लेता हूँ। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक स्पीकर फिट कर लिया है, आप लोग देख सकते हो, ताकि साउंड आप लोगों को सुनाई दे। तो मैंने पावर ऑन कर लिया है। तो आप लोग देख सकते हो लाइटिंग वगैरह सब चालू हो गया है, ऑक्स मोड पे है। तो सबसे पहले ये इनपुट है, तो हम लोग इनपुट चेंज करेंगे। आप लोग देख सकते हो ये ब्लूटूथ मोड हो गया। अभी जो है एफएम मोड। अभी मेरे पास प्ले करने के लिए कुछ नहीं है, तो मैं अभी एफएम पे आपको चला के दिखा देता हूँ। तो मैं साउंड बढ़ा देता हूँ। आप लोग देख सकते हो साउंड बढ़ रहा है। हम लोगों का मेन प्रॉब्लम था बेस में, तो दो प्रॉब्लम हो सकता है आप लोग को, जैसे मैंने बताया। अगर कोई भी आपके पास होम थिएटर आता है ठीक कराने के लिए, तो बेस का प्रॉब्लम है, तो फिर उसमें जो है दो चीज़ हो सकता है। एक कंट्रोलर ख़राब हो सकता है, दूसरा बेस आईसी ख़राब हो सकता है। इसमें जो है बेस आईसी एकदम बिल्कुल सही था, मैंने चेक किया था। तो इसमें जो है कंट्रोलर ख़राब था, तो मैंने कंट्रोलर चेंज कर दिया। तो आप लोग देख सकते हो अभी कंट्रोलर पूरा अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है। आप लोग देख सकते हो बेस आ रहा है पूरा। तो सॉन्ग ज़्यादा प्ले नहीं कर सकता, कॉपीराइट आ जाएगा। तो आप लोग देख सकते हो मैंने थोड़ा प्ले करके दिखाया। तो मैं आपको बेस फिर से चेक करा देता हूँ।
तो मैं स्पीकर को डिस्कनेक्ट कर देता हूँ ताकि सिर्फ बेस सुनाई दे आपको। आप लोग देख सकते हो स्पीकर मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया है, कोई भी स्पीकर नहीं है पीछे, सिर्फ मैं बेस को आपको प्ले करके दिखाऊंगा। तो मैंने साउंड बढ़ा दिया है, अभी जो बेस का आवाज़ आ रहा है आप लोग देख सकते हो। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग इसमें हेडफोन यूज़ कर सकते हो। तो मैं आपको फिर भी चेक करा देता हूँ कोई भी एक चीज़ से। सब लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे एक प्लास्टिक लिया है, तो मैं प्लास्टिक को इस बेस होल के सामने जो है रखूँगा तो आप लोगों को समझ में आएगा। आप लोग देख सकते हो बेस अच्छे से काम कर रहा है। आप लोग अभी मेरे पास कुछ नहीं है तो मैं आपको साउंड प्ले करके नहीं बता सकता। तो इसमें बहुत ही अच्छा साउंड है और बहुत ही अच्छा होम थिएटर है ज़ेब्रॉनिक्स का। तो और भी आपको अगर कोई प्रॉब्लम है होम थिएटर रिलेटेड तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हो, मैं आपको सोल्यूशन दे दूँगा। थैंक यू, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। सब्सक्राइब कर लेना चैनल को।